राम राम जी आप सब ने। आज ना मैं आपके साथ हर्बल टी की रेसिपी शेयर करूंगी जो पीने में बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होगी और बहुत फायदेमंद भी होगी, खास करके इन सर्दियों में। तो आपने क्या करना है, जितना आप बनानी उतनी पानी ले लियो। उसमें सौंफ, तुलसी पत्ता, लौंग, इलायची, दालचीनी, 2 चम्मच शक्कर या फिर गुड़ डाल दियो और थोड़ी सी अदरक, और इसने ना 5 मिनट तक उबाल लियो। 5 मिनट बाद गैस की फ्लेम कर दियो ऑफ और इसने छान के और पी लियो। चाहो तो किसी के साथ शेयर भी कर लियो। तो मैंने 2 कप बनाए थे, एक अपनी खातर एक अपनी सास खातर। तो हम चाले हर्बल टी ने पीण। तो आप भी इसने बनाओ, पियो। दूध वाली चाय तो ज़्यादा फायदा करेगी, खासकर सर्दी में तो खांसी जुकाम में भी बहुत आराम मिलेगा। हमने ये हर्बल टी की रेसिपी किसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए, और जो अच्छी लगी हो तो वीडियो ने लाइक करियो, चैनल ने सब्सक्राइब करियो।